डक्टिंग कूलर 4 वे के अंदर प्लास्टिक में तनिष्क एयर कूलर लेके आया है। इस गर्मी में डक्टिंग एयर प्लास्टिक कूलर जो 30 फीट हवा की कैपेसिटी के साथ में कुल एसी जैसी हवा देवे। 4 वे 100 लीटर पानी कैपेसिटी, स्ट्रॉन्ग हेवी व्हील के साथ में एबीएस बॉडी के साथ में है।